बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाई और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है मोटरसाइकिल का चाबी स्विच कैसे चेंज करेंगे। दोस्तों, अगर स्विच ख़राब हो जाए तो आप उसको कैसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखना है ताकि आपको सही समझ आ जाए। और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के बटन को लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। जी दोस्तों, इसमें स्विच अंदर से फ्री हो गया है। ये आज दोस्तों इसको रिप्लेस करेंगे। ये स्विच हम न्यू लेके आए हैं। इसको आज हम रिप्लेस करने का तरीका मैं अपने दोस्तों को बताऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके ये जो नीचे 8 नंबर वाले बोल्ट हैं ये खोल लें। अगर ये नहीं खोलते तो आप ये 19 नंबर के 2 बोल्ट लगे हुए हैं ये सामने, आप इनको खोल के मीटर को उठाएं। ये दोस्तों ये खोल के फिर मैं आपको चेक कराता हूँ। दोस्तों, ये बोल्ट खोलने के बाद हम इसकी लाइट के 2 स्क्रू खोलेंगे। हेडलाइट के ये छोटे छोटे ये स्क्रू लगे हुए हैं क्योंकि वायर इससे इसके अंदर से होके गुजरती है। इसको भी खोलना लाजमी है। चलें दोस्तों, इसको भी खोल के फिर न्यू स्विच फिट करने का तरीका बताऊंगा आपको। दोस्तों, ये मीटर खोलने के बाद ये अंदर आपको एक स्क्रू नज़र आ रहा है, जिसको उल्टा करना है। इसका ये बोल्ट स्लिप था, वरना आप ये 2 बोल्ट भी खोल सकते थे। अगर ये स्लिप हो जाए तो आपने ये 19 नंबर के 2 बोल्ट खोलने हैं। ये छोटा सा स्क्रू लगा हुआ है, इसको खोलना है। खोलने के बाद हम इसको न्यू स्विच फिट करेंगे। इस स्विच में प्रॉब्लम था, ये आराम से बाहर निकल आ गया है। तो इसको दोस्तों ऊपर से हमने स्विच निकाल दिया है। नीचे से इसकी लाइट इसलिए खोलते हैं क्योंकि वायरिंग इसके अंदर होती है। ये दोस्तों हमने स्विच निकाल दिया है। ये हम इसको फिट करेंगे। फिट करने के बाद आपको तारों का तरीक़ाकार बताएंगे। चलें दोस्तों, इसको आराम से इसके अंदर डालेंगे। इसके अंदर डालने के बाद इसका एक छोटा सा स्क्रू होता है वो लगाना है। स्क्रू लगाने के बाद अभी हम इसका कनेक्शन करेंगे। दोस्तों, ये स्विच फिट करने के बाद ये हमने स्क्रू लगा दिए हैं। स्क्रू लगाने के बाद हम इसको ये लाइट में डालेंगे। इसका कनेक्शन इधर है। ये डालने के बाद आपने ये स्क्रू पहले लगा देने हैं। ये नट स्लिप थे इसलिए हमने स्क्रू ये वाले भी आप खोल सकते हैं। ये टाइट करने के बाद हम कनेक्शन करेंगे इसके। दोस्तों, सबसे पहले आपने इसका भी कनेक्शन करेंगे। ये बड़ी शिपी है, इसके साथ आपने इसमें 2 तारें जॉइंट देनी है, एक पीले रंग की और दूसरी काले रंग की। और उसके बाद दोस्तों सुर्ख जो तार है आपने सुर के साथ जॉइंट करना है। इसको सुर के साथ करना है। उसके बाद दोस्तों ये स्विच वाली तार है, ये सफ़ेद तारी वाली और काली तार, आपने इसको इसी तरह की तार होगी उसके साथ ही लगाना है। ये सफ़ेद तारी वाली तार जो है ना, हमने सफ़ेद तारी वाली के साथ लगाई। ये अभी एक ग्रीन तार हमारे पास बाकी बच गई है, तो इसको ग्रीन वाले ग्रिप में हम लगा देंगे। अब हम इसको स्विच लगा के पहले स्टार्ट करेंगे। ये देखें, अभी ऑन हो गया हमारा स्विच। ये हमारा मोटरसाइकिल भी ऑन हो गया, स्टार्ट हो गया। दोस्तों, ये देखें, ये मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको सही समझ आ गई होगी। चलो चेक लगाओ।
दोस्तों हमारा सोच का काम ख़त्म हो गया है दोस्तों। इस तरह मैं अच्छी वीडियो आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। लाइक और शेयर लाजमी करना है और कमेंट में बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी। दोस्तों अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।